जब हमारी नाक में धूल मिर्च या तेज खुशबू जाती है तब नाक की नसें दिमाग को तुरंत अलर्ट भेजती हैं, कुछ तो गड़बड़ है बॉस। दिमाग कहता है इसे बाहर निकालो। फिर शरीर एक रिफ्लेक्स एक्टिवेट करता है जिसे कहते हैं छींक। ओ शिट, ये क्या हुआ। छींक इस तरह की सफाई है जिसमें नाक खुद को साफ करती है, और मजे की बात यह है कि छींक की रफ्तार होती है करीब 160 किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि दुनिया का सबसे तेज दौड़ने वाला इंसान यूसेन बोल्ट की स्पीड सिर्फ 37.7 किलोमीटर प्रति घंटा है। यानी आपकी छींक यूसेन बोल्ट से भी तेज है। तो अगली बार छींक आए तो इसे मत रोको। नाक बस अपना सुपर स्पीड साफ सफाई मिशन पूरा कर रही है।